गांव में धूप खिली थी और चारों तरफ हरियाली फैली हुई थी। धनीराम अपने पुराने नीम के पेड़ के नीचे बैठा मुस्कुरा रहा था, लेकिन उसकी मुस्कान में हल्का सा दर्द छिपा था। वो अब अक्सर बीमार रहने लगा था। उसका बेटा लल्लन खेत पर जाने के बजाय दोस्तों के साथ ताश खेलने और जल्दी अमीर बनने के नए नए तरीकों के सपने देखने में ही लगा रहता था। एक दिन धनीराम ने काका बिरजू को बुलाया और धीमे स्वर में कहा, बिरजू, मेरा वक्त करीब है, पर मुझे फिक्र लल्लन की है। ये मेहनत की कीमत नहीं समझता। बिरजू ने मुस्कुराते हुए कहा, धनीराम, मिट्टी कभी धोखा नहीं देती, बस बीज सही वक्त पर बोना चाहिए। तू चिंता मत कर, हम मिलकर इसे सबक सिखाएंगे। अगली सुबह धनीराम ने लल्लन को अपने पास बुलाया। हाँफते हुए उसने कहा, बेटा, हमारे पुराने खेत के बीचों बीच मेरे बाप दादा ने सोने की अशर्फियों से भरा एक घड़ा दबाया था। मुझे जगह याद नहीं, बस इतना याद है कि वो खेत की मिट्टी में कहीं गहरा छुपा है। लल्लन की आंखें चमक उठीं। सोना? दादू, आपने पहले क्यों नहीं बताया? लल्लन ने तुरंत कुदाल उठाई और खेत की ओर दौड़ पड़ा। अगले 3 दिनों तक उसने खेत का कोना कोना खोद डाला। धूप हो या बारिश, वो बस लगातार खोदता रहा, लेकिन उसे कहीं भी सोना नहीं मिला। वो थक हार कर घर लौटा और गुस्से में बोला, दादू, आपने झूठ बोला। पूरा खेत छान मारा, पर मिट्टी के सिवा कुछ नहीं मिला। तभी वहां काका बिरजू आ गए। उन्होंने मिट्टी से सने लल्लन को देखा और बोले, लल्लन, खेत तो तूने खोद ही दिया है, अब मिट्टी नरम हो गई है। इस खाली खेत को क्यों छोड़े? इसमें बीज ही डाल दे। जब तक सोना नहीं मिलता तब तक फसल ही सही। लल्लन ने सोचा, बात तो सही है, मेहनत तो हो ही गई है। उसने गुस्से और उम्मीद के बीच खेत में बीज बो दिए। कुछ महीने बीत गए। उस साल मौसम भी साथ दे गया। क्योंकि लल्लन ने खेत को बहुत गहराई तक खोदा था, इसलिए फसल इतनी लहलहा कर आई कि पूरे गांव ने ऐसी खेती पहले कभी नहीं देखी थी। जब फसल कटी और बाजार में बिकी तो लल्लन के हाथ में इतने पैसे आए जितने उसने कभी एक साथ नहीं देखे थे। वो खुशी से घर भागा और अपने पिता के पैरों में गिर पड़ा। दादू, सोना तो नहीं मिला, पर इस फसल ने तो मेरी किस्मत बदल दी। धनीराम ने बिरजू की ओर देखा और दोनों मुस्कुरा उठे। धनीराम ने कहा, बेटा, वो जो सोना मैंने कहा था वो मिट्टी के अंदर नहीं बल्कि तेरी मेहनत में छुपा था। जो खेत तूने खोदा वही तेरा असली खजाना है।